Hello dear student, myself शारदा प्रसाद फ्रॉम मैकेनिकल डिपार्टमेंट। एस्टिमेशन इन फोर्जिंग शॉप का यह लेक्चर वीडियो थर्ड है। इसके पहले फर्स्ट लेक्चर में फोर्जिंग शॉप क्या होता है, उसके टाइप्स के बारे में जानकारी मिली थी। सेकंड लेक्चर में फोर्जिंग ऑपरेशन के बारे में बताया गया था। आज के तीसरे लेक्चर में हम टाइप्स ऑफ लॉसेस के बारे में जानकारी लेंगे जो फोर्जिंग प्रोसेस में होता है। सबसे पहले टोंग लॉस। फोर्जिंग प्रोसेस के लिए वर्क पीस को टैंग से पकड़ना पड़ता है, जिससे आवश्यकता से कुछ अधिक लंबाई के स्टॉक को लेना पड़ता है। जॉब बन जाने के पश्चात एक्स्ट्रा पार्ट कट करके अलग कर दिया जाता है। इस प्रकार व्यर्थ गए पदार्थ को टैंग लॉस कहते हैं। स्केल लॉस। हॉट मटेरियल पर एटमॉस्फेयर इफेक्ट से उसके आउटर सरफेस का ऑक्सीडाइजेशन हो जाता है और फोर्जिंग प्रोसेस में जब इस सरफेस पर हैमर से स्ट्राइक किया जाता है तो ऊपर की परत टूटकर अलग हो जाती है। व्यर्थ गए पदार्थ को स्केल लॉस कहते हैं। स्प्रू लॉस। मटेरियल का वह भाग जो डाई में पदार्थ और टैंक से पकड़ी गई लंबाई को जोड़ता है उसे स्प्रू लॉस कहते हैं। डाई में जॉब तैयार हो जाने के पश्चात इस स्प्रू को काट कर अलग कर दिया जाता है। इस प्रकार व्यर्थ गए मटेरियल को स्प्रू लॉस कहते हैं। फ्लैश लॉस। फोर्जिंग प्रोसेस में जब पदार्थ दोनों डाई के बीच में स्क्वीज किया जाता है तो कुछ मटेरियल डाई की सरकमफ्रेंस पर चारों ओर जमा हो जाती है, जिसके बाद उसे काटकर अलग कर दिया जाता है। इस प्रकार व्यर्थ गए पदार्थ को फ्लैश लॉस कहते हैं। शियर लॉस। इस फोर्जिंग प्रोसेस में जब मटेरियल को भारी आरी या शियर द्वारा काटने में कुछ धातु अवश्य व्यर्थ हो जाती है। कभी कभी इस क्षण में वांछित लंबाई के कुछ टुकड़े काटने के पश्चात अंत में कम लंबाई का टुकड़ा बचता है। इस व्यर्थ पदार्थ को शियर लॉस कहा जाता है। थैंक यू।